आप सब कैसे हैं? आई होप कि आप बहुत अच्छे होंगे। तो और अच्छे भी रहने चाहिए कि इस मॉर्निंग सब हम लोग अच्छे हो तो ज़्यादा बेटर है। और थोड़ा फनी सा है तो प्लीज़ इंजॉय करिएगा। तो चलिए मिलते हैं थोड़ी देर में। हेलो गुड इवनिंग फ्रेंड, आप सब कैसे हैं? आई होप कि आप बहुत सब अच्छे होंगे। तो आपका स्वागत है हमारे नए ब्लॉग पे। तो मैं अभी चलो आज छोटा सा वीडियो है और फनी वीडियो, प्लीज़ इंजॉय ज़रूर करिएगा। और इसमें चैलेंज है कि हमें छींक मारनी है, वो भी आइस खोल के। तो प्लीज़ देखते हैं कैसे अंदर ये चैलेंज होता है। अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइब कर बेल बटन जरूर दबाइएगा। तो चलिए थोड़ी देर में ट्राई करके कर दिखाते हैं आपको। पहले मैं कर रही फिर उसके बाद ये करूँगी, ठीक है ना। इधर मैंने पेपर से रोल बना लिया है, मैं उसी को ट्राई कर रही हूँ कि इससे ही मैं छींक मारने की कोशिश कर रही हूँ। प्लीज़ आप अच्छे से वॉच करिएगा। चल रहा है, मुझे दिखाई नहीं देता ना कि चल जाना। एक हो गया, देखते कितने हो जाएंगे। आज खुलने गई है, ठीक है। अब देख दो और देखती होती है कि नहीं होती, उसके बाद ये ट्राई करेंगे। ठीक है, अब एक और है, अब उसके बाद तुम ट्राई करना भाई, ठीक है। आधी रह गई, एक और आती है, ठीक है। अंदर ही रह गई, इतनी निकल के नहीं भैया। चलो अभी इनकी बारी है। इनको पेपर रोल से नहीं होता तो इन्होंने लिया है गरम मसाला। क्या ही भाभी इससे मुझ जाएगी, तो मैंने वही दिया दिया। बहुत देर सूंघने में तो बहुत चीखें मारती हैं। बोलो आई। मैं देख लूँ, मैं बांध दो हो चुकी है, दो और बची है अभी। नहीं सारी तुम मारा जरूर है। हाँ पूछेंगे बेचारे कैसे। तीन मिनट दोनों। हाँ तीन हो गए, एक और है, एक और कर लो। क्या अच्छा, लेकिन नहीं ज्योति से बात आ गई वैसे तुम बहुत कम समय में 3-4 ठीक है ये तुम्हें है ना। आ रही है, चलो फाइनली जीती। चलो कोई बात नहीं, यही है छींक ही नहीं आ रही। वैसे छींकें बहुत आती हैं, आती है तो गिनती नहीं होती है, लेकिन आज छींक का नाम नहीं हो रहा। अब मुझे तो क्या नॉर्मल नहीं आती है, तो मेरा तरीका तो खैर छींक मारने का ये था भाई। मेरे पास कुछ और समझ नहीं आया था, तो मैंने कागज़ से रोल बना लिया था। इसका करो था। और इन्होंने जो 3 चीखें मारी है वो भी गोल उससे मारी, गोल पे गर्म मसाले जो मारी हैं, और वो भी 3 ही आ रही, चौथी सीख नहीं आ रही। तो अब इस वीडियो कितना बड़ा करेंगे। तो इसलिए चलो भाई आज का वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो एंजॉय कराओ आपने।
तो लाइक ज़रूर करना और सब्सक्राइब करना और बताना जरूर कमेंट करके कि वीडियो को कैसा लगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय, सॉरी वीडियो में। टेक केयर।